अगर तुम ये 2 एक्सरसाइजेस लगातार 7 दिन करते हो तो तुम्हारा दिमाग एल्बर्ट आइंस्टाइन जितना शार्प हो जाएगा। ये है डार्क ट्रूथ ऑफ लाइफ सीरीज का डे 22 और कमेंट्स में यस वही लिखेगा जो सच में ये एक्सरसाइजेस कर सकता है। पहली एक्सरसाइज अपने वीक हैंड का यूज करो। ब्रश करना, फोन यूज करना और पानी पीना, ये छोटे छोटे काम अपने वीक हैंड से करना शुरू करो। इससे तुम्हारे दिमाग का वो हिस्सा भी एक्टिव होता है जो नॉर्मली कभी यूज नहीं होता। दूसरी एक्सरसाइज आंखें बंद करके चलना। रोज कम से कम 5 मिनट अपने घर में आंखें बंद करके चलने की कोशिश करो। इससे तुम्हारे दिमाग की ऑब्जर्वेशन स्किल्स और मेमोरी पावर बूस्ट होती है।